अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। आजकल ये सब लोगों ने ये पकड़ा हुआ है और इसको चलाना नहीं आता। बच्चे बच्चे ने पकड़ा हुआ है। इसकी बस ट्रिक होती है जो आपने ना करनी है। पहले इसको स्टार्ट कर लेना है एक तरीके के साथ। इसको फ्लो में आ जाए आप, इसी तरह फ्लो में रखना है। ये एक सिर्फ ट्रिक है, तो अगर ट्रिक को आपने 100% फॉलो करना है, अगर आपने इसको फॉलो किया तो आप जो है ना बेहतरीन तरीके से इसको चला सकेंगे। फिर मोहल्ले में आप खुशी के साथ जो है ना दिखा सकते हैं। एक तो इनको बैलेंस रखना है, दोनों साइडें बराबर होंगी, इसकी दोनों साइडें बराबर कर लेनी है पहले, और इस तरह इसको पकड़ लेना है। ये इधर से चेक कर सकते हैं, ऐसे रख के चेक कर लें कि ये दोनों बराबर है या नहीं बराबर, आपको पता लग जाएगा। फिर उसके बाद वी बनाना है। इसके बाद आपने हल्का सा झटका देंगे, ऐसे करके हल्का सा झटका देंगे, थोड़ा सा ये मूवमेंट शुरू हो जाएगी। ये स्टार्ट ही मुश्किल होता है बस। ये देखिए अभी वी बनना शुरू हो गया। ऐसा ऐसा पहले इसकी प्रैक्टिस कर लें। ऐसे वी बड़ी खूबसूरत तरीके से अब जब वी बन रहा है, थोड़ा सा बड़ा वी बनाना है ताकि बैलेंस हो जाए। अब उसके बाद आपने ऊपर नीचे करना है और बड़े ज़बरदस्त तरीके से आप जो है ना करने लग जाएंगे। पहले ऐसे प्रैक्टिस करते रहें। ये काम अगर आपने सीख लिया तो फिर ऊपर से भी नीचे आप कर लेंगे। ये देखें, ये यहाँ तक आगे यहाँ तक जाएगी ये चीज़, और फिर ये दोनों चीज़ें आपस में बार बार टकरा के नीचे वापस आएंगी। तो चले प्रैक्टिकल शुरू करते हैं। ऐसे बैलेंस कर लें। ऐसे अभी स्टार्ट हो गया है। अभी ये जो है वी बन गया है। अभी थोड़ी देर में हम जो है ना इसको ऊपर नीचे करना शुरू कर देंगे। ये जस्ट ट्रिक है, बस आप ट्रिक पे अमल करें, फ़ौरन आपका ये जो है ना काम बन जाए। अब जैसे ये वी बना है, आप लोगों ने इसको दोबारा से कर लेते हैं। मेरी वीडियो की तरफ जो थी, ये देखिए अभी ये स्टार्ट हो गया है। आपने थोड़ा सा और पुश करना है। ये ऐसे करते रहेंगे तो आपकी इंशाल्लाह जो है ना मुकम्मल हो जाएगा। थैंक यू।